हज़रत जी अमै मसाजिद के हालात आप देखें ना रोना आ जाएगा मैंने देखे हैं मैं अपनी बात नहीं करता मैंने देखे हालात इमाम मस्जिद के एक हमारे दोस्त इधर लाहौर में ही मस्जिद के इमाम एक दिन मेरे पास बैठे तो रोने लग गए देखा तो यार क्या बताऊँ तुम्हें छः हज़ार रुपये तनख्वाह देते हैं मुझे महीने की मस्जिद वाले पाँच बच्चे हैं मेरे पांच से दस दिन वो दूध पीते हैं बाकी सारा दिन पानी पीते हैं खाने पीने को कुछ नहीं होता हफ्ता हफ्ता कहता हम खुद भूख काटते हैं हमें तो कोई नहीं पता हमने तो देखा कि इमाम मस्जिद आया अल्लाह अकबर की नमाज पढ़ा रहा है ठीक है सब कुछ तुम्हें क्या पता बेचारे के दिल में क्या चल रहा है हमें क्या पता कि उसके अंदर क्या चल रहा है हमें क्या पता कि उसके बच्चे पीछे कैसे हमने तो इतराज़ करना था कर दिया और ये भी हकीकत है हर मस्जिद में बिना पूछे बिना सोचे समझे बिना मशवरा किए हर चीज़ तब्दील हो जाती है हर चीज़ तब्दील होगी नहीं तब्दील होगी तो इमाम मस्जिद की तनख्वाह नहीं तब्दील होगी सारी मस्जिदों को छोड़ें आप अपनी मस्जिद में बैठ के देखें टाइल पत्थर हर साइड पे लगा हुआ है पंखे भी लगे हुए हैं लाइट्स भी लगी हुई हैं एसी भी बड़े बड़े लगे हुए हैं हर चीज़ पूरी है गर्म पानी भी है सर्दियों में ठंडी हवा गर्मियों में ठंडी हवा हर चीज़ है पूरी है ना हर चीज़ इमाम मस्जिद का पता है किसी को मस्जिद के खादिम का पता है किसी को दो करोड़ की तीन करोड़ की चार करोड़ की गाड़ी हो महंगी तरीन गाड़ी हो ड्राइवर ना हो तो किस काम की है मस्जिद की जेब ज़ीनत हमेशा अच्छी लगती है इमाम मस्जिद के साथ बिना इमाम मस्जिद के कुछ भी नहीं है सब कुछ है इमाम मस्जिद के साथ और हम भी हैं इमाम मस्जिद के साथ लेकिन हमारा रवैये नहीं उनके साथ ठीक है हम तो हर वक्त एतराज़ करने पर तुले हुए हैं हम तो हर वक्त इस टो में होते हैं कि यार आज कोई इमाम मस्जिद का कोई कोई एतराज़ हमें मिले हम ढूंढें उसको फिर हम उसको बोले हजरत साहब आपने ये गलती की है क्या गलती की है ये गलती है कि जी नमाज नहीं ठीक है अब मैं मैं खुद हजरत जी हैरान हूँ इस कौम पर ये जो रो रही है कौम कि जी हालात नहीं ठीक हैं जी हमारे हुक्मरान नहीं ठीक हैं जी, जी जरिए मुआश तबाह हो गया सब कुछ ख़त्म हो गया समझ नहीं आ रही क्या हो रहा है ऐसे ही होगा ऐसे ही होगा क्योंकि हमने तो दीन सीखना नहीं है हमने तो इमाम मस्जिद के पास बैठना नहीं है हमने तो इमाम मस्जिद को सिर्फ बना लिया दो टगेगा हमने इमाम मस्जिद की इज्जत रखी कोई नहीं है आज के दौर में हज़रत जी जो बंदा सबसे ज़्यादा परेशान है वो कौन है मजदूर तबका सारे कारोबारी हजरात बैठे हुए मजदूर तबका सबसे ज़्यादा परेशान है लेकिन उसकी एक दिहाड़ी कितने है हज़ार बारह सौ इतना ही है ना मैं लगता है मैं कोई गलत बातें कर हो, या फिर आपको समझ नहीं आ रही या फिर आप सुनना नहीं चाहते जो तल हकीकत है हजार बारह सौ है दयाड़ी जी एक मजदूर की महीने का कितना बनेगा अगर हजार रुपये भी लगाए तीस हजार तीस हजार बनता महीने का जी एक मजदूर और उसकी इज्जत कितना है मुआसरे में कुछ भी नहीं मुलाजिम नौकर गुलाम खादिम हमारे माशरे में सबसे बदतरीन तबका जिसको समझा जाता है जिसकी इज़्ज़त और वैल्यू कोई नहीं है वो कौन है आज का मजदूर बंदा कितना कमा रहा है महीने का तीस हज़ार अगर एक हज़ार भी दिहाड़ी का लगाया जाए तो उससे अगर आप जाकर पूछे कि हज़रत जी मामला क्या है क्या कहता है नहीं परेशानियाँ बहुत हैं मामलात नहीं पूरे होते तो हज़रत जी वो मज़दूर हैं और जो मुसलह इमामत पे खड़ा हो उसको आप क्या दे रहे दस हजार डिवाइड करें तीस दिनों पे कितना बनता है दिहाड़ी का दो सौ ढाई सौ तीन सौ हम इमाम मस्जिद को देते हैं ये हम मस्जिद में खिदमत करने वाले को देते हैं क्या हमें अल्लाह ताला ने इतना तोफीक नहीं दी कि हम अगर चाहें तो इमाम मस्जिद का इतना ख्याल रख सकते हैं कि उसको परेशानी ना हो किसी चीज की लेकिन यहां पर तमाशा लगा यहाँ पे हर बंदे की सोच ये है कि इमाम मस्जिद कोई ग़लती करे और मैं उसको पकड़ूँ हर बंदे की सोच ये है कि इमाम मस्जिद के साथ अगर मेरी कोई जाती लड़ाई हो जाती है तो मैं जीतूं इमाम हारे इमाम जाए यहाँ से कभी कोई मुक्तदी नहीं गया कभी कोई कमेटी नहीं गई जब भी गया इमाम गया जब भी गया आपको दर्श देने वाला गया है जब भी गया वो गया जो आपको सिखा गया है हज़रत ला इ महमदर रसूल ये दीन मोहम्मद ही है जब भी गया वो बंदा गया जो आपको नमाजें पढ़ा के गया जब भी गया वो बंदा गया जो आपके मरे रहे हुओं के लिए दुआएँ करके गया कि अल्लाह उनकी बख्शिश फरमा